है, बहुत ही खूबसूरत गाड़ी थी। तो बैक से भी डैमेज हुई हुई है और फ्रंट से भी। इसको तैयार कर रहे हैं इंशाल्लाह। पार्टी वगैरह और काफ़ी बॉनेट वगैरह पीस इसके पेंट किए हैं, तो इसकी फिटिंग वगैरह कार रेसिंग में इसको यूज़ करते हैं। बैक बम्पर इसका काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुआ था, टिक्का डाला। बहुत ही खूबसूरत है। इसमें 4800 सीसी इंजन है, काफ़ी पावरफुल इंजन है। स्कूटी माशाल्लाह आप देखें, लग्जरी गाड़ी है, बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है माशाल्लाह। ये देखें, ये रिंग है, ओडी का लोगो है, बहुत ही खूबसूरत लोगो है माशाल्लाह। रहीम अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं वही टाइम मैं आप देख रहे हो मान यूट्यूब चैनल। आज का न्यू ब्लॉग शुरू करते हैं इंशाल्लाह। मुकम्मल गैराज का रिव्यू आपको करवाते हैं, कौन कौन सी गाड़ी आई हुई है, किस किस काम के लिए। ये देखें, लैंड क्रूज़र आई हुई है, GMC का डाला है, काफ़ी ज़्यादा गाड़ी है, डैमेज हुई हुई आई हुई है, अमेरिकन इंपोर्ट भी हैं। इनकी मुकम्मल वीडियो मैं आप भाइयों के साथ शेयर करता हूँ इंशाल्लाह। तो गाइस ये चेक करें, टोयोटा लैंड क्रूज़र 5.7 है, बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है। देखें इंटीरियर वाइज, बॉडी वाइज माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ से इसका पेंट ख़राब हुआ है, तो हमने यहाँ पे प्राइमर किया है इसको इंशाल्लाह। इसके बाद प्राइमर वगैरह की तैयारी होगी, अभी इसके बाद पेंट की तैयारी है। फ्रंट से इसका बम्पर भी ख़राब हुआ है इंशाल्लाह, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये देखें, फ्रंट से इसका बम्पर वगैरह उतारा हुआ, उसके ऊपर स्क्रैचेस वगैरह थे, उसको प्रॉपरली पेंट करते हैं इंशाल्लाह, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एंटीक गाड़ी है और बहुत ही खूबसूरत है। 2015 मॉडल है, टोयोटा लैंड क्रूज़र, बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है माशाल्लाह। अभी इसको इंशाल्लाह इसके बाद तैयारी करते हैं। इसकी मुकम्मल वीडियो मैं आप भाइयों के साथ इंशाल्लाह शेयर करता हूँ। करें इंटीरियर वाइज भी बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है, 5.7 है। ये टोयोटा लैंड क्रूज़र से काफ़ी डिफरेंट है। इसमें ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा आते हैं कंपनी के। इसमें क्रूज़ कंट्रोल, फ्रंट वॉशर, लाइट वॉशर आते हैं इसमें, फ्रंट पार्किंग सेंसर आते हैं, काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है इसमें माशाल्लाह। सनरूफ की कंडीशन, ये 7 सीटर है, बहुत ही खूबसूरत ओरिजिनल कंडीशन में माशाल्लाह। ये देखें 4x4 के बटन वगैरह प्रॉपरली लगे हुए हैं, कोई कलर वगैरह नहीं उतरा हुआ, रफ़ यूज़ हुई गाड़ी नहीं है। तो माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत लैंड क्रूज़र है। और उसके साथ टोयोटा लैंड क्रूज़र GX7 2015 मॉडल है, ये बहुत ही खूबसूरत है। ये V8 है, इसमें 5.7 नहीं है, तो इसमें वेरिएंट थोड़ा डाउन है इसमें। ये बहुत ही खूबसूरत मॉडल है और इसकी मुकम्मल डिटेल मैं आप भाइयों के साथ शेयर करता हूँ इंशाल्लाह। पर वाइट कलर में ये इसकी जो स्पॉइलर लगा हुआ है, ये कंपनी का लगा हुआ है पर वाइट कलर में। और ये भी 7 सीटर है, ये भी खूबसूरत है माशाल्लाह गाड़ी। और इस साइड से फेंडर इसका काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो गया था यहाँ से, तो हमने डेंट का काम माशाल्लाह क्लियर कर दिया है। अभी इसके बाद पेंट की तैयारी है इंशाल्लाह, उसकी वीडियो भी आप भाइयों के साथ शेयर करेंगे। इंटीरियर में इसका भी आपको चेक करवाता हूँ। तो गाइस ये चेक करें माशाल्लाह, इंटीरियर वाइज भी ये भी बहुत ही खूबसूरत है। और ये सादी गाड़ी है, वो 5.7, उसमें काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है। और बैक सीटों में भी उसके विंड स्क्रीनें मिलती हैं आपको। तो माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है ये भी इंटीरियर वाइज। और ये चेक करें माशाल्लाह, सीलों में बिल्कुल ओरिजिनल है। और साथ में ये 4x4 वीको आया हुआ है, 2018 मॉडल है, रफ़ यूज़ हुआ हुआ गाड़ी है। फ्रंट से काफ़ी ज़्यादा डैमेज है इंशाल्लाह, उसकी वीडियो में आप भाइयों के साथ शेयर करता हूँ। इसका बॉनेट वगैरह, फ्रंट बम्पर वगैरह काफ़ी ज़्यादा बैंड हो गए, देखें बॉनेट अंदर से काफ़ी ज़्यादा बैंड हो गया। अब इसके डेंटिंग का काम करेंगे इंशाल्लाह, इसकी मुकम्मल वीडियो आप भाइयों के साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह। इसको रेडी करेंगे, उसकी वीडियो भी आप भाइयों के साथ मैं शेयर करूँगा। तो बाकी लुक वाइज ये भी खूबसूरत गाड़ी है। ये देखें स्टिकर वगैरह, लोगो वगैरह मुकम्मल लैंड क्रूज़रों पे भी आता है यहाँ पे, काफ़ी खूबसूरत लगता है। इंटीरियर वाइज ये चेक करें माशाल्लाह, ये भी खूबसूरत है इंटीरियर वाइज, 2018 मॉडल है। ये चेक करें, ऊडी है 2020 मॉडल, बहुत ही खूबसूरत ब्लैक कलर में, बैक से डैमेज हुई हुई है, ये अमेरिकन इंपोर्ट है। ये देखें लिफ्ट पे लगाई हुई है, क्योंकि ये बैक से डैमेज हुई है, तो नीचे से सीलो वगैरह की तरतीब कर रहे हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पहले से ख़राब हुई हुई थी। तो क्योंकि डैमेज है तो उसको रिपेयर प्रॉपरली करेंगे, ताकि यहाँ पे पासिंग का बड़ा इशू होता है। तो ये देखें माशाल्लाह फिलिंग वगैरह होगी है। ये ओरिजिनल जो आता है इसमें दाना, वो भी माशाल्लाह हमने बना दी। ये कंपनी का बना हुआ है, ठीक है, बीच कलर में, और ये वाइट हमने बनाया, फिर इसको बीच कलर कर देंगे इंशाल्लाह। बाकी कंडीशन वाइज माशाल्लाह बिल्कुल ओके होगी। यहाँ से पीस काफ़ी ज़्यादा पहले से ख़राब हुआ था, वो भी हमने अच्छे तरीके से रिपेयर कर दिया है। तो इंशाल्लाह ये देखिए कैसा तैयार हुआ है, कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर शेयर कीजिएगा। या भाइयों की मोहब्बत होती है। तो साइड पे भी एक लैंड क्रूज़र खड़ी हुई है गोल्डन कलर में, साथ में ये देखिए निसान पेट्रोल है अरबियों की बड़ी शौकीन, तो उसको भी प्रॉपरली ये देखिए कवर करके पेंट किया है माशाल्लाह। सिल्वर कलर देखें, कलर का शाइन देखें माशाल्लाह, खूबसूरती देखें, कैसा बम्पर पेंट हुआ है। कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये आप भाइयों की मोहब्बत है। इंटीरियर वाइज ये भी मैं आपको चेक करवाता हूँ, बॉडी वाइज माशाल्लाह ओके है। तो ये चेक करें माशाल्लाह, इंटीरियर इसमें भी काफ़ी खूबसूरत इंटीरियर है माशाल्लाह। ये देखें फार्मिका वगैरह लगा हुआ है,
तो बहुत ही खूबसूरत इंटीरियर बनाया हुआ है इन्होंने। तो ये भी 7 सीटर है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत इंटीरियर है। इसमें सनरूफ नहीं है, ये सादी गाड़ी है। तो इंशाल्लाह मैं मुकम्मल गैरेज की गाड़ियों का आपके साथ वीडियो शेयर करता हूँ। तो ये GMC है, ये चेक करें माशाल्लाह, लुक वाइज भी GMC में। तो इसके एक साइड डोर डैमेज हुआ हुआ है, तो ये चेक करें, डोर एक डैमेज हुआ हुआ है और साथ में एक पिलर डैमेज हुआ है। यहाँ से इंशाल्लाह इसको रिपेयर करते हैं। इसकी मुकम्मल वीडियो आप भाइयों के साथ शेयर करते हैं। यहाँ से लेके ये देखें डोर यहाँ से डैमेज हुआ, वीडियो में आपको नज़र आ रहा होगा, काफ़ी ज़्यादा पीस ख़राब हुआ है। तो ये देखें माशाल्लाह, बाकी लुक वाइज बहुत ही खूबसूरत है, 2 डोर है और इंटीरियर वाइज ये भी लग्जरी गाड़ी है माशाल्लाह। ये चेक करें, बहुत ही खूबसूरत है। ये देखें 2 डोर है। तो ये स्पोर्ट्स गाड़ियाँ होती हैं, ये रफ़ यूज़ के लिए नहीं होती। तो इंशाल्लाह इसको मुकम्मल तैयार करते हैं, उसकी वीडियो भी आप भाइयों के साथ इंशाल्लाह शेयर करते हैं। तो साथ में ये रीवो है, 2015 मॉडल है। ये चेक करें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है, 2 डोर है। इसकी एक साइड का डोर डैमेज हुआ है, साइड से ये देखें यहाँ से काफ़ी ज़्यादा अंदर गया हुआ है। देखें आपको वीडियो में नज़र आ रहा होगा, ये जगह अंदर है। इंशाल्लाह ये पेंट के अलावा डेंट करेंगे, पेंट वगैरह इसको नहीं करना है। ये भी टोयोटा लैंड क्रूज़र है। ये चेक करें, बैक बम्पर वगैरह उतारा और वाइट कलर में। ये फ्रंट फेंडर वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुआ था वीडियो में, ये चेक करें यहाँ से। और फ्रंट से इसके जो चेसिस फ्रेम वगैरह वो भी बैंड हुआ था, तो वो हमने रिपेयर कर दिए। देखिए अंदर से भी काफ़ी ज़्यादा गाड़ी ख़राब हुई भी है। तो ये चेक करें, फ्रेम वगैरह भी प्रॉपर्ली तैयार हो गया। अभी इसके बाद पेंट की तैयारी है इंशाल्लाह, उसकी वीडियो भी आप भाइयों के साथ शेयर करूँगा इंशाल्लाह मैं। और साथ में ये टोयोटा लैंड क्रूज़र 2020 मॉडल, इसके हमने केबन चेंज किया। ये केबन जो है वाइट कलर में कंपनी का आता है, तो ये हमने चेंज कर दिया है। ये काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुआ था, तो पार्ट्स वगैरह फिटिंग कर रहे हैं इंशाल्लाह। फेंडर इसकी अपनी है, वो ही रिपेयर किए हैं। तो इंशाल्लाह इनको पेंट वगैरह करेंगे, गाड़ी को फिटिंग करेंगे, रेडी करेंगे। इसी पेज पे आप भाइयों के साथ वीडियो इसकी मुकम्मल में शेयर करूँगा इंशाल्लाह। चेक कीजिएगा गाड़ी कैसे तैयार हुई है, कमेंट से अपनी राय ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये आप भाइयों की मोहब्बत होती है। ये टोयोटा लैंड क्रूज़र गोल्डन कलर में, एक साइड से हमने पेंट की है, बैक बम्पर वगैरह बैक डिकार के हम प्रॉपरली पेंट करते हैं, ताकि मालूमात ना हो कस्टमर को कि ये पेंट हुआ है कि नहीं, और अच्छी क्वालिटी का पेंट यूज़ किया माशाल्लाह। गाड़ी देखें लैंड क्रूज़र कैसी पेंट हुई है, कमेंट से अपनी राय ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसका बॉनेट ये पड़ा हुआ है, अभी इंशाल्लाह गाड़ी की फ़िटिंग वगैरह करते हैं, फ़िटिंग करके रेडी करते हैं, उसकी वीडियो आप भाइयों के साथ शेयर करते हैं इंशाल्लाह।